वेलकम टू क्रॉप कॉस्ट स्टूडेंट्स एंड हम एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन एजुकेशन में सेशन 3 पढ़ रहे थे एंड वी हैव ऑलरेडी कवर्ड द पार्ट 1 ऑफ दिस सेशन एंड टुडे वी आर गोइंग टू सी पार्ट 2 एंड आफ्टर कवरिंग द पार्ट 2 सेशन हम उसके जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्वेश्चन हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे. सो सोशल ग्रुप्स में हमने मीनिंग डेफिनेशन देन कैरेक्टरिस्टिक्स ये सब पढ़ लिया है. ऑल्सो वी हैव सीन टाइप्स ऑफ सोशल ग्रुप, लेकिन टाइप्स ऑफ सोशल ग्रुप में हमने सिर्फ रेफरेंस ग्रुप तक पढ़ा था. हमने ये सब देखा है ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ इंटरेक्शन. अगर आपने ये सब मिस किया होगा तो प्लीज चेक आउट द प्रीवियस वीडियो, दैट इज सेशन 3 पार्ट 1 ऑफ दिस चैप्टर. उसमें हमने रेफरेंस ग्रुप तक पढ़ा था एंड नाउ विदाउट वेस्टिंग मच टाइम वी विल स्टार्ट विद ऑन द बेसिस ऑफ साइज ऑफ द ग्रुप. साइज ऑफ द ग्रुप से हमने आज स्टार्ट करना है. सो ऑन द बेसिस ऑफ साइज ऑफ द ग्रुप, the group is divided into two types, small group and big group. कैसा size of group के हिसाब से एक small group होता है और big group होता है. In small group जो members है वो कम होते हैं, size of this group is very limited और members का जो count है, you have to remember it that members 2 to 60 members present हो गए small group में. How many? Only 2 to 60. And these members, they have direct relationship with each other. Relationship कैसा होता है? Direct होता है. These members are close to each other. They share their feelings with each other. The relationship is informal type of relationship. And these members can identify each other. For example, family, sports club, etc. And in big group में जो it is very large in size and the members are present in more number. ज़्यादा number में members present होते हैं. The number of members ranges from 61 to 1000. 61 से लेकर 1000 or more you can say they are present in big group. The relationship is not direct. जो relation है वो direct नहीं होता है. In small group हमने देखा था that the relationship is direct and members they can identify each other. लेकिन big group में ऐसा नहीं होता है. The relationship is not direct. For example, university, army, school, college. Now next is on the basis of nature of membership. On the basis of nature of membership ने आपने एक point याद में रखना है that whether the membership is compulsory or it is not compulsory, ये आपको याद रखना है. So on the basis of nature of membership, the group is divided into non-voluntary group, involuntary group and voluntary group. So non-voluntary group में जो membership है वो compulsory होती है. You have to compulsory be a part of that group. You have no choice. Members के पास कोई choice नहीं होता है and members have to be compulsory part of that group and they have to follow all the social rules, norms, traditions, conventions in this group. जितने भी rules होगे, norms होगे इस group के, जो traditions होगे इस ग्रुप में जो फॉलो करते हैं, तो ये सब कुछ उन मेंबर्स को फॉलो करना पड़ता है. फॉर एग्जांपल योर कास्ट ग्रुप, रिलीजियस ग्रुप, एज ग्रुप, सेक्स ग्रुप एक्सेट्रा. एंड देन वॉलंटरी ग्रुप मेंबरशिप जो होती है, हमने देखा था इस जो नेचर ऑफ मेंबरशिप है इसमें आपको ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है याद रखने में, दैट इज इट कंपल्सरी और नॉट. अभी नॉन वॉलंटरी में क्या था, मेंबरशिप इज कंपल्सरी. But in voluntary group, the membership is not compulsory. Okay? आपको कोई compulsion नहीं है. If you don't want to be a part of that group, then it completely depends on your choice. Not compulsory means voluntary. So you can say that membership is voluntary or membership is not compulsory. Members have no compulsion to participate in the group activity. अगर कोई group activity भी होगी, तो it is not compulsory for you to participate in that group activity. For example, youth club, gossip group, friends group. अगर कोई gossip group है and you don't want to join that group, then it is completely your choice. Okay, it is not compulsory for you कि नहीं आपको इस gossip group में join करना ही है. So
इट कंप्लीटली डिपेंड्स ऑन योर चॉइस. नेक्स्ट इज इनवॉलंटरी ग्रुप. अभी हमने नॉन वॉलंटरी में तो देखा था दैट मेंबरशिप टाइप इज कंपल्सरी, एंड वॉलंटरी में हमने देखा दैट इट इज नॉट कंपल्सरी मेंबरशिप. अभी इनवॉलंटरी ग्रुप में क्या होता है दैट मेंबरशिप हमें कोई चॉइस नहीं होता है. मेंबरशिप ऑफ एन इंडिविजुअल डज नॉट हैव एनी चॉइस और नॉट रिक्वायर्ड टू पुट एनी इफेक्ट. इट मीन्स कि आप ऑटोमेटिकली उस ग्रुप के पार्ट होते हो. फॉर एग्जाम्पल योर मेंबरशिप बाय बर्थ, सो ऑटोमेटिकली यू आर पार्ट ऑफ दैट फैमिली. आपको चूज करने का मौका नहीं मिलता है. सो मेंबरशिप ऑफ विच एन इंडिविजुअल डज नॉट हैव एनी चॉइस, ऑटोमेटिकली यू आर पार्ट ऑफ दैट ग्रुप. इट इज इनवॉलंटरी ग्रुप. नेक्स्ट इज अकॉर्डिंग टू द टेरिटोरियल लिमिटेशन. नाउ अकॉर्डिंग टू द टेरिटोरियल लिमिटेशन द ग्रुप इज क्लासिफाइड इनटू नेचुरल टेरिटोरियल ग्रुप, आर्टिफिशियल टेरिटोरियल ग्रुप एंड नॉन टेरिटोरियल ग्रुप. इन नेचुरल टेरिटोरियल ग्रुप द टेरिटोरियल लिमिट्स आर फिक्स्ड बाय नेचर. ये जो टेरिटोरियल लिमिट्स है दे आर फिक्स्ड बाय नेचर एंड ग्रुप फॉर्म बाय नेचुरल सिमिलैरिटीज एंड बाउंड्रीज. जो भी ग्रुप है वो कैसे फॉर्म होते हैं, बाय नेचुरल सिमिलैरिटीज एंड बाउंड्रीज. और जो बाउंड्रीज होती है इट इज फिक्स्ड बाय ज्योग्राफिक एंड क्लाइमेटिक सिचुएशन. फॉर एग्जाम्पल हमारे कंट्री का ही एक बेस्ट एग्जाम्पल है. ओके, इसमें वी हैव नॉर्थ जोन, साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है एंड एवरी ज्योग्राफिक एंड क्लाइमेटिक सिचुएशन इज डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. सो द नेचुरल टेरिटोरियल ग्रुप मीन्स यहाँ पे जो टेरिटरीज है it is fixed by the nature, for example region. Now next is artificial territorial group. अभी इसमें जो territorial limits होती है, जो territorial boundaries होती है, it is fixed artificially by man. ये artificially human beings से ही बनाई गई है. It is fixed by man on functional basis. For example village, so village की एक boundary होती है, तालुका place की एक boundary होती है, district boundary होती है, state की boundary होती है. So ये सब कुछ कैसा fix हुआ है, artificially fix हुआ है and it is fixed by man. It is artificially fixed by man. Natural territorial group में the territories are fixed by nature और वो भी कैसा, by geographic and climatic situation के basis पे से fix किया है, by nature. एंड आर्टिफिशियल टेरिटोरियल में क्या होता है दैट इट इज आर्टिफिशियली फिक्स्ड बाय मैन, द लिमिट्स आर फिक्स्ड बाय मैन. नाउ नेक्स्ट इज नॉन टेरिटोरियल ग्रुप. अभी इसमें नेचुरल एंड आर्टिफिशियल टेरिटोरियल लिमिट्स दे डू नॉट प्ले एनी रोल. इसमें जो आर्टिफिशियल या फिर नेचुरल टेरिटोरियल लिमिट्स है उनका कोई रोल नहीं होता है, उनका कोई पार्ट नहीं होता है. एंड दीज ग्रुप्स फंक्शंस इन ऑलमोस्ट ऑल पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. ऑलमोस्ट पूरे वर्ल्ड के लिए ये लोग काम करते हैं. दिस ग्रुप इट फंक्शंस फॉर ऑलमोस्ट ऑल पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल लिविंग इन वर्ल्ड. ओके, तो इसके लिए ये नॉन टेरिटोरियल ग्रुप्स वर्क करते हैं. इसमें कोई लिमिटेशन नहीं होता है. फॉर एग्जाम्पल UNO, FAO, रेड क्रॉस एक्सेट्रा. These organizations, they work for the welfare of the world. यहाँ पे कोई territorial limit नहीं होता है, natural territorial limit भी नहीं होता है and artificial भी नहीं. This group, it functions in all parts of the world. कोई limitation नहीं होता है. Then next is according to the profession or occupation. Now according to the profession or occupation of the members, वो मेंबर्स का ऑक्यूपेशन क्या है, वो कौन सा प्रोफेशन करते हैं, इसके बेसिस पे ये ग्रुप फॉर्मुलेट किया है. सो फॉर एग्जांपल रिलीजियस ग्रुप या फिर एजुकेशनल ग्रुप है, वी हैव टीचर्स, वी हैव डॉक्टर्स, फार्मर्स है, इंजीनियर्स है, पॉलिटिशियंस है. सो द ग्रुप्स आर फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ प्रोफेशन और ऑक्यूपेशन ऑफ द मेंबर्स. नेक्स्ट इज क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन सोशल क्लास. हमने ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में दैट इज एन इंडियन रूरल सोसाइटी जो हमने देखा था, तो उसमें हमने सोशल स्ट्रेटिफिकेशन देखा था. दिस इज एग्जैक्टली रिलेटेड टू द सोशल स्ट्रेटिफिकेशन. हॉरिजॉन्टल ग्रुप में क्या होता है, ग्रुप ऑर्गेनाइज्ड ऑफ पर्संस फ्रॉम सेम लेवल. ये जो ग्रुप है वो ऐसे लोगों का होता है
और विच इट इज ऑर्गेनाइज ऑफ द पर्सन जो सेम लेवल पे होते हैं, उनका जो स्टेटस है सोसाइटी में, उनकी सोसाइटी में जो पोजिशन है या फिर उनका जो इनकम लेवल होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है. दैट इज वाई वी कॉल दिस ग्रुप एज हॉरिजॉन्टल ग्रुप. और इसमें जो एग्जाम्पल्स है दे आर फार्मर है, ब्लैक स्मिथ है, कार्पेंटर है. सो रिमेम्बर जब हम हॉरिजॉन्टल कहते हैं दैट टाइम द पर्सन आर फ्रॉम सेम लेवल, जो लोग हैं वो सेम लेवल के होते हैं, दैट इज ए हॉरिजॉन्टल ग्रुप. और जब हम वर्टिकल ग्रुप की बात करते हैं दैट टाइम पीपल दे बिलोंग टू डिफरेंट सोशल स्ट्रेटा. जो मेंबर्स है हमने लास्ट लेक्चर में भी पढ़ा था, लाइक वी हैव डिफरेंट स्ट्रेटा. ये जो है वो हाई क्लास पीपल, देन यू हैव मिडल क्लास एंड लास्ट वन इज यू हैव लो क्लास. सो मेंबर्स का जो डिविजन है वो हाई मिडल लो में जो होता है, तो हम क्या बोलते हैं दैट मेंबर्स आर अरेंज्ड इन डिफरेंट सोशल स्ट्रेटा. तो वर्टिकल ग्रुप्स मतलब ऐसे ग्रुप्स होते हैं जिसमें ये सारे ये तीनों भी स्ट्रेटा के मेंबर्स आते होंगे. फॉर एग्जाम्पल पॉलिटिकल पार्टी, अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी है तो उसमें कुछ हाई क्लास लोग भी होंगे, कोई मिडिल क्लास भी पार्टिसिपेट करते होंगे, कोई लो क्लास भी होंगे. नाउ नेक्स्ट इज ऑन द बेसिस ऑफ पर्सनल फीलिंग. ऑन द बेसिस ऑफ पर्सनल फीलिंग द ग्रुप इज डिवाइडेड इनटू इन ग्रुप एंड आउट ग्रुप. जब हम इन ग्रुप की बात करते हैं दैट टाइम मेंबर्स हैव अ फ्यू प्राइमरी एंड सेकेंडरी फीलिंग्स टुवर्ड्स ईच अदर. मेंबर्स का एक प्राइमरी नहीं तो सेकेंडरी फीलिंग होती है टुवर्ड्स ईच अदर विद द मेंबर्स ऑफ दैट ग्रुप. एंड देन देयर इज सेंस ऑफ अटैचमेंट, कुछ अटैचमेंट का फीलिंग होता है ऑफ द मेंबर्स. एंड पीपल यूजुअली वो यूनाइटेड होते हैं, दे हैव लॉयल्टी टुवर्ड्स ईच अदर, एक फ्रेंडलीनेस नेचर होता है लोगों का एक दूसरे के साथ. एंड देयर इज कोऑपरेशन ऑल्सो इन दिस टाइप ऑफ ग्रुप. और इसमें जो एक्सप्रेशन है यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट कि इसमें एक वी बिलोंगिंग होता है, वी फीलिंग, वी बिलीव, वी एक्ट, नहीं तो हम माई फैमिली, माई क्लब. सो यू नो देयर इज एवरीवेयर देयर इज वी फीलिंग. हर जगह पे एक वी फीलिंग है. सो दैट इट मीन्स दैट द पर्सन फील दैट ही बिलोंग्स टू दैट ग्रुप. कोई मेंबर को ऐसा लगता है दैट यस आई एम अ पार्ट ऑफ दिस ग्रुप, दैट टाइम वी से दैट इट इज इन ग्रुप. और आउट ग्रुप का मतलब क्या होता है, दैट ऐसा ग्रुप टू विच वी डू नॉट बिलोंग, एक ऐसा ग्रुप जिसमें हम बिलोंग नहीं करते हैं. वी इमीडिएटली फील दैट ओ वी आर नॉट पार्ट ऑफ दिस ग्रुप, हमें आउटसाइडर की तरह थोड़ा फील होता है. सो इट इज कॉल्ड एज आउट ग्रुप. एंड अ पर्सन हैव नो सेंस ऑफ लॉयल्टी, नहीं तो फ्रेंडलीनेस, ज्यादा कोऑपरेशन वगैरह ये सब नहीं होता है. और जो सेंस ऑफ अटैचमेंट है वो भी नहीं होता है इन केस ऑफ आउट ग्रुप. फॉर एग्जाम्पल वी आर हिंदूज, दे आर मुस्लिम्स, नहीं तो वी आर मुस्लिम्स, दे आर हिंदूज. सो इसमें एक जो सेंस ऑफ अटैचमेंट है इस सेंटेंस में वो नहीं है. सो देर इज जो फीलिंग है फ्रेंडलीनेस कोऑपरेशन की वो आउट ग्रुप में नहीं होती है. नाउ नेक्स्ट इज क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन द टाइप एंड क्वालिटी ऑफ रिलेशनशिप. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ टाइप एंड क्वालिटी ऑफ रिलेशनशिप वी हैव गेमाइनशाफ्ट ग्रुप एंड गेसेलशाफ्ट ग्रुप. सो जो गेमाइनशाफ्ट ग्रुप है सो उसमें है दैट सोसाइटी इन विच रिलेशनशिप इज ट्रेडिशनल और पर्सनल और ऑफन ग्रुप. इसमें आपको ये पॉइंट याद में रखना है कि रिलेशनशिप कैसा होता है. रिलेशनशिप इज ट्रेडिशनल और पर्सनल. पर्सनल रिलेशनशिप होता है मेंबर्स नो ईच अदर. सो और जो रिटन डॉक्यूमेंट्स नहीं तो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं दे आर नॉट प्रेजेंट. सो देर इज सम काइंड ऑफ ट्रस्ट प्रेजेंट बेसिकली इन गेमाइनशाफ्ट ग्रुप. और इसका जो एग्जाम्पल है दैट इज जमींदारी सिस्टम इन इंडिया. ओके जमींदारी सिस्टम जो इंडिया में फॉलो करते थे लोग, नाउ ऑल्सो इट इज प्रैक्टिस इन अ फ्यू एरियाज एक्चुअली. ओके सो इसमें क्या होता था, जो लैंडलॉर्ड्स होते थे तो वो लोन ऑफर करते थे टू पीपल हुम ही पर्सनली नोस. ओके जो लोगों को लैंडलॉर्ड्स पर्सनली पहचानते थे ऐसे लोगों को ही लैंडलॉर्ड्स लोन ऑफर करते थे, और इसमें कोई डॉक्यूमेंट सिस्टम या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह ऐसा नहीं होता था. बिकॉज द लैंडलॉर्ड्स दे नो द पर्सन्स वेरी पर्सनली, एक ट्रेडिशनल रिलेशनशिप है. एंड इन गेसेलशाफ्ट ग्रुप इट इज एग्जैक्टली अपोजिट टू गेमाइनशाफ्ट ग्रुप.
मिसेस शार्प ग्रुप में देर इज नो पर्सनल अटैचमेंट, ओके, पर्सनल अटैचमेंट नहीं होती है एंड इसमें कुछ अग्रीमेंट्स होगी, कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स होगी, उस पे हमारा उस पे जो रिलेशनशिप है वो बेस्ड होता है. फॉर एग्जांपल बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड एसोसिएशन ऑफ होलसेल. अभी इसमें आपको जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है डिमाइंड शाफ्ट एंड डिसेल शाफ्ट में, आपको यही ध्यान में रखना है दैट रिलेशन कौन से टाइप का है, रिलेशनशिप, ओके, इज इट ट्रेडिशनल और इज देयर नो अटैचमेंट. एंड आपको और एक पॉइंट जो याद रखना है दैट रिटन डॉक्यूमेंट्स या फिर कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं या नहीं होते. सो गिमाइन शाफ्ट ग्रुप में जो डॉक्यूमेंट रिटन कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जो वो नहीं है एंड इन गिसेल शाफ्ट ग्रुप देर आर सम डिफाइंड अग्रीमेंट्स और कॉन्ट्रैक्ट. नाउ लेट अस सी व्हाट आर द फैक्टर्स अफेक्टिंग द फॉर्मेशन ऑफ ग्रुप. सो फर्स्ट वन इज द होमोजेनिटी ऑफ ग्रुप. होमोजेनिटी मीन्स सिमिलैरिटी, मीन्स कोहेसिवनेस. कुछ तो सिमिलर होना चाहिए, इंटरेस्ट हो या फिर वैल्यूज सिमिलर होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स सिमिलर होते हैं, नहीं तो रूल्स रेगुलेशंस विच दे फॉलो, नॉर्म्स एंड देयर बिहेवियर, ये सब कुछ सिमिलर होता है, इट मीन्स दैट होमोजेनिटी ऑफ ग्रुप. सो होमोजेनिटी मतलब सिमिलैरिटी. जब इंटरेस्ट सेम हो, नहीं तो वैल्यूज सेम हो, नहीं तो कैरेक्टरिस्टिक्स अगर मेंबर्स के सेम होते हैं, सो इट ब्रिंग्स अ होमोजेनिटी, इट ब्रिंग्स सिमिलैरिटी इन अ ग्रुप. एंड सपोज अगर मेंबर्स अगर अलग अलग कल्चरल बैकग्राउंड से होते हैं तो उसमें उस टाइप के ग्रुप में होमोजेनिटी कम होती है या और यू कैन से दैट कोहेसिवनेस इज वीक बिकॉज देयर इज सम काइंड ऑफ डिफरेंस प्रेजेंट इन दी मेंबर्स. मेंबर्स में थोड़ा डिफरेंस है इसलिए जो होमोजेनिटी है वो कम है. नाउ नेक्स्ट इज दी साइज ऑफ द ग्रुप. इफ द ग्रुप साइज इज स्मॉल देन इट एग्जिबिट्स इनफॉर्मल रिलेशनशिप. जब स्मॉल होगी ग्रुप साइज दैट टाइम देर इज मोर पर्सनल अटैचमेंट विथ ईच अदर, मेंबर्स हैव डायरेक्ट रिलेशनशिप विथ ईच अदर, द रिलेशनशिप इज इनफॉर्मल काइंड, दैट इज वाई देन इसमें जो स्मॉल ग्रुप है इसमें एक इनफॉर्मल रिलेशनशिप होती है और यूजुअली ऐसा हमें रूरल एरियाज में देखने के लिए मिलता है. ओके, दे आर कैरेक्टराइज, द रूरल एरियाज आर कैरेक्टराइज बाय इंटीमेट पर्सनल रिलेशनशिप्स, मीन्स दे आर वेरी नियर टू ईच अदर, द रिलेशनशिप इज वेरी क्लोज विथ ईच अदर. Now, physical mobility. The physical mobility of an individual or several individuals belonging to a group to another location separates them from group. अगर mobility means movement. अगर कोई individual एक जगह से दूसरी जगह पे move करता है, okay, that is an movement of an individual or several individuals belonging to a group. To another location. अगर आप another location में move होते हो, अगर आप another location में चले जाते हो, then it will separate you from the previous group. Okay? With transfer of residence, individuals are drawn physically and psychologically away from the group. Okay? So क्या होता है कि आप physically as well as आप psychology किसी group से आप detach हो जाते हो due to physical mobility. Now next is effectiveness of communication. अगर ग्रुप में इफेक्टिव कम्युनिकेशन होगा तो ग्रुप में जो कोहेसिवनेस है, जो सिमिलैरिटी है, या फिर यू कैन मोस्टली यूज द वर्ड यूनिटी, तो वो ज्यादा होती है. इसलिए जो कम्युनिकेशन है वो इफेक्टिव होना चाहिए. नाउ दीज आर दी फोर फैक्टर्स, दैट इज होमोजेनिटी ऑफ अ ग्रुप, साइज ऑफ ग्रुप, फिजिकल मोबिलिटी एंड इफेक्टिवनेस ऑफ कम्युनिकेशन. These are the factors that affect the formation of group. Now let us discuss a few important multiple choice questions. The first question is, on the basis of interaction, the group is divided into. ये सबसे पहले हमने देखा था types of groups में. On the basis of interaction, the group is divided into a primary and secondary group. Then V feeling is present in which type of group? जो V feeling होती है वो प्राइमरी ग्रुप में प्रेजेंट होती है. ये जो आंसर्स है ये प्रीवियस वीडियो पे बेस्ड है. इफ यू हैवंट सीन दैट वीडियो देन प्लीज चेक दैट वीडियो. ओके, सेशन 3 पार्ट 1.
नेक्स्ट इज ग्रुप्स इन विच मेंबर्स हैव डेफिनेट रोल एंड इज गवर्न विद सर्टन रूल्स एंड रेगुलेशंस. मैंने लास्ट वीडियो में ही आपको बताया था दैट जब डेफिनेट रोल्स की बात होती है, मेंबर्स में डेफिनेट रोल है, नहीं तो कुछ सर्टन रूल्स है, रेगुलेशंस है उस ग्रुप में, तो उस ग्रुप को हम क्या कहते हैं, फॉर्मल ग्रुप. नेक्स्ट इज बैच इज द मोस्ट एलिमेंट्री टाइप ऑफ ग्रुप. एलिमेंट्री टाइप मीन्स मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया है, एलिमेंट्री टाइप मीन्स बेसिक. सबसे बेसिक टाइप ऑफ ग्रुप क्या है, क्राउड. और ये जो क्राउड है ये किस टाइप के ग्रुप में आता है, टेम्पररी ग्रुप. प्लीज रिमेम्बर, हमने बेसिस ऑफ ड्यूरेशन पे देखा था टेम्पररी ग्रुप एंड परमानेंट ग्रुप. एंड टेम्पररी ग्रुप में कुछ टाइप्स थे लाइक क्राउड है, मॉब है, ऑडियंस है, पब्लिक है. ओके सो जस्ट गो थ्रू दैट वीडियो वंस. सो उसमें मैंने बताया था दैट क्राउड मतलब क्या है, इट इज द मोस्ट एलिमेंट्री टाइप ऑफ अ ग्रुप. नाउ नेक्स्ट इज क्राउड इन पॉजिटिव एक्शन एंड मोटिवेटेड बाय एंगर और अदर इमोशनल एस्पेक्ट्स. एक ऐसा टाइप ऑफ क्राउड जिसमें कुछ इमोशनल एस्पेक्ट्स प्रेजेंट होंगे, तो उसे हम क्या कहते हैं, इट इज कॉल्ड एज मॉब. ग्रुप्स रिलेटेड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ स्पेशल इंटरेस्ट. सॉरी, ग्रुप्स क्रिएटेड, जो भी ग्रुप्स हैं वो कोई ग्रुप्स ऐसे जो स्पेशल इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए क्रिएट किए जाते हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, उस ग्रुप को, कल्चरल इंटरेस्ट ग्रुप. मेंबरशिप इन दिस टाइप ऑफ ग्रुप इज कंपल्सरी. ये हमने अभी अभी पढ़ा है. ओके, दैट मेंबरशिप जो होती है वो कंपल्सरी किस टाइप के ग्रुप में होती है, नॉन कंपल्सरी कौन से ग्रुप्स में होती है. सो मेंबरशिप इन दिस टाइप ऑफ ग्रुप इज कंपल्सरी. उसमें जो आंसर है इट इज नॉन वॉलेंट्री. व्हेन द ग्रुप इज नॉन वॉलेंट्री, उसमें जो मेंबरशिप है दैट इज कंपल्सरी. वॉलेंट्री ग्रुप्स में मेंबरशिप इज नॉट कंपल्सरी. नाउ द ग्रुप कैरेक्टराइज्ड बाय एक्सप्रेशंस लाइक We belong, we feeling, we believe, we act. ये सारे जो expressions है वो किस type के group में आते हैं, in group. Now on the basis of type and quality of relationship, the group is divided into Gemeinschaft group and Gesellschaft group. Okay, so thank you students. This is all for today's session. And in next chapter we will see the social stratification. Okay, so thank you so much.